हेलो, आज बनाएंगे पालक पनीर। सबसे पहले पालक को धो लेंगे, फिर बॉईल करने रख देंगे। इसे फटाफट से बनाएंगे, झटपट रेसिपी। पालक बॉईल होने के बाद निखार दिया, पीस दिया। पानी नहीं रखेंगे, नहीं तो पतला हो जाएगा। लहसुन प्याज का पेस्ट डालो, चाहे वैसे काट के डालो, और मसाले सारे। झटपट रेसिपी। तो ये देखो, आप सब ट्राई करें। धन्यवाद आपका।